देखिए दोस्तों, कभी भी हेल्पर को थोड़ा बहुत सुबह दे दिया ना मशीन चलाने के लिए, तो हेल्पर दिन भर खुश रहता है। देखिए हमारा हेल्पर कैसे चला रहा मशीन। हाँ तो दोस्तों देखिए कैसा लग रहा है आपको मशीन चला के? अच्छा लग रहा है। हाँ देखिए दोस्तों, बोल रहा अच्छा लग रहा है। कृपया सपोर्ट कीजिए आप लोग, कभी भी हेल्पर को मशीन देते जाइए आप लोग भाई साहब, क्योंकि हेल्पर दिन भर खुश रहता है।